माई एवरीवन, SKB के माई यूट्यूब चैनल में स्वागत है। और हम आपको रेलवे RRB ग्रुप डी 2018 का पेपर लेकर आए हैं। जीके और साइंस के क्वेश्चन हम आपको कराएंगे। वीडियो निम्नलिखित में से कौन सा तत्व मेंडेलीव की आवर्त सारणी में निश्चित स्थान पर पाया जाता है? हाइड्रोक्साइड, हाइड्रोजन पाया जाता है। ऐसे पूर्व खिलाड़ी जिन्होंने बीते वर्ष में खेल में देश के लिए गौरवपूर्ण प्रदान किया है, परंतु वर्तमान में गरीबी की स्थिति में जीवन व्यतीत कर रहे हैं, की सहायता के लिए 182 में स्थान की गई थी। खिलाड़ियों के लिए राष्ट्रीय कल्याण निधि। काजीपेट जिसकी आबादी 4000 है को प्रतिदिन प्रति व्यक्ति 9 लीटर पानी की आवश्यकता होती है। इसके पास 15 m गुणा 8 m गुणा 6 m का माप वाला एक घनाकार टैंक है। टैंक पानी का भरा हुआ है, तो इस टैंक का पानी कितने दिन तक चलेगा? टैंक का पानी 20 दिन तक चलेगा। निम्नलिखित में से धातु में से कौन सी कक्षीय तापमान पर द्रव्य व्यवस्था होती है? पारे पर व्यवस्था होती है। लॉगिंग प्रजनन के दौरान जब कोई अलग अलग प्राणी कोशिका संयोजित होती है, उसका नाम करती है युग्मनज। जब एक धातु पानी के साथ अभिक्रिया करती है तो कौन सी गैस निकलती है? हाइड्रोजन गैस निकलती है। दक्षिण एशिया खेल परिषद SASC का गठन कब हुआ था? 1983 ईस्वी में हुआ था। 1983 ईस्वी में। भारत का प्रथम वायसराय कौन था? भारत का प्रथम वायसराय था लॉर्ड कैनिंग। 2017 में समाप्त हुई मणिपुर विधानसभा चुनाव की पार्टी के सर्वाधिक सीटें जीती थी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने। भारत का सबसे नया पर्वत कौन सा? भारत का सबसे नया पर्वत है हिमालय। भारतीय फिल्म निर्देशक गुरुदत्त का वास्तविक नाम क्या था? वास्तविक नाम था बसंत कुमार शिवशंकर पांडुकुमार। ऑप्शन नंबर 3। निम्नलिखित में से कौन सा प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक नहीं है? ऑक्सीजन। हमारी वीडियो को लाइक करना और शेयर करना और हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें।